हेलो गाइस, तो स्वागत है एक बार फिर से नई वीडियो। आज हम जानेंगे ड्राई कॉफ मेडिसिन के बारे में। तो सबसे पहले एंटीबायोटिक के रूप में एजिथ्रोमाइसिन 500 mg और मोंटेलुकास्ट लेवोसेट्राजिन टैबलेट्स है, ये दिन में 2 टाइम के लिए। और साथ में एस्टोरेक्सोना टैबलेट है जो दिन में 2 टाइम के लिए पेशेंट को दिया जाता है। और इसी के साथ सिर्फ टेस्कोप DX, ये सिबला का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका। ये 5-5 ml दिन में 3 टाइम के लिए पेशेंट को दिया जाता है। तो गाइस, मेडिसिन संबंधी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।